गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे जम्हाई को लेकर। जम्हाई यानी एक उबासी सी आती है मुंह के अंदर, और ऐसा प्रतीत होता है जो कि अधिकतर नींद आने से पहले के लक्षण होते हैं। लेकिन बहुत से लोगों को अक्सर दिन में भी, काम के दौरान भी हमेशा एक उबासी सी आती रहती है, जम्हाई आती रहती है। उसकी सबसे बड़ी वजह कौन सी होती है? क्या इसे केवल एक सामान्य व्यवहार के तौर पर देखा जाता है या आपके दृष्टि से रोग की श्रेणी में आता है? देखिए, रोग की श्रेणी तो नहीं है जी जी जी, परंतु लापरवाही करें तो रोग की श्रेणी में भी आ जाती है। अच्छा जी। जब कोई काम की थकावट ज़्यादा हो, नींद पूरी ना हो, तो शरीर के अंदर ऑक्सीजन की कमी पड़ती है जी। ऑक्सीजन की कमी जो नाक से हम सांस लेते हैं, इससे जमाई से ज़्यादा सांस आता है। तो बार बार मुंह करके करते जी, हैं। बिल्कुल जी। तो ये भी अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल। और इससे परेशानियाँ भी होती हैं जी। अब ऐसे तो हमारे पास इसको रोकने के सैकड़ों उपचार हैं, परंतु जो टीवी के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये सबसे आसान और सबसे पावरफुल है। आप एक गांठ अदरक की ले लो, उस गांठ में आप एक गन्ने का रस निकाल के मिला दें उसके रस में, और इसमें आधे नींबू का रस और थोड़ा सा सिंधा नाम का काली मिर्च मिला दें। अब इसको यदि आप चुस्का लेके पीते हैं, गिलास बन जाएगा आपका ये, और एक गिलास पीने में आप 20 से 25 मिनट लगाते हैं, तो शरीर के अंदर तो इतनी चुस्ती आएगी जैसे आप 8 घंटे की निंद्रा पूरी करके उठे, और शरीर में काफ़ी आपको राहत मिलेगी। जो बार बार आप मुंह खोल रहे थे, जमाई ले रहे थे, वो नहीं आएगी। परंतु एक बात का ध्यान रखना कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए 6 घंटे की निंद्रा लेनी अति आवश्यक है। रात को आप यदि आप 10 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक सोते हैं, तो आपके शरीर की जितनी भी कमजोरी आई थी वो सारी समाप्त होती है। परंतु जब आप निंद्रा 6 घंटे के बजाय 2 घंटे या 3 घंटे लेते हैं, तो शरीर थकता है और जवानी में बुढ़ापा भी आ जाता है। परंतु यदि आप निंद्रा 6 घंटे पूर्ण रूप से ले रहे हैं, तो आपको बुढ़ापे का नामो निशान नहीं आ सकता। और दूसरा, इसके साथ जो आदमी ज़्यादा सोचता है, काम उसके बस का होता नहीं, सिर्फ सोच सोच में पड़ा रहता है, उसको भी जमाई का रोग बहुत ज़्यादा सताता है। परंतु जब अदरक, गन्ने का रस, नींबू, सिंधा या काला नमक और काली मिर्च ये बना के पिएंगे, तो इन सब चीज़ों पर रोक लग जाती है। परंतु अब एक चीज़ में और ध्यान देना कि अब आपने चाय बिल्कुल त्याग देनी, चाय बिल्कुल नहीं पीनी। चाय से खून के अंदर इन्फेक्शन भी होता है, और चाय से लीवर के ऊपर सबसे ज़्यादा दुष्ट प्रभाव पड़ता है। कॉफ़ी चाय से भी ख़तरनाक है। और फिर जो आर्टिफिशियल चीज़ें हैं, आजकल आर्टिफिशियल खाने आ रहे हैं, ये सब नुकसानदायक है। खाना उसी टाइम खाइए जिस टाइम आपको भूख लगे, ताज़ा बना के खाइए। खाने के साथ आप गर्म गर्म पानी 2 गिलास लाजमी पीजिए, उसमें लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पीजिए, तो आपको ज़िंदगी में कभी कोई रोग नहीं होगा, ना किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की ज़रूरत पड़ेगी। अब रात्रि ठीक 9 से 10 के अंदर सो के सुबह 4 बजे उठ के आधा घंटा कपालभाति
15 मिनट भस्त्रिका, 8-10 बार अग्निसार, 15-20 बार उज्जयी, 25-30 बार ब्रह्मणी, 1 घंटा लोन विलोम। यदि आपके पास टाइम है तो 2-2, 4-4 मिनट मंडूकासन, पवन मुक्तासन, गौमुखासन, शवासन, सर्वांगासन, हलासन, शीर्षासन ये कर लेते हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको किसी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।